आप लोगों को फर्क पड़ गया मेरे इलाज से? पाची मैं रह गई। बड़ी दूर दूर से आज मैंने इलाज किया लोगों की खांसी का। यहाँ मेरे बने हुए डॉक्टर। तो जी आपको भी खांसी हो रही है? मैंने अपने ऊपर जो है ना ये करके देखा था, इससे आपको होने वाला है 100% फायदा। सारी खांसी एक तो वीडियो बनाओ खो खो। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? खैर खैरियत से ही होंगे, ठीक ठाक ही होंगे। तो जी आज ना मैं यहाँ ऊपर छत पे आई हूँ, धूप में बैठी हुई हूँ। सख्त कड़की किस्म की जो है ना वो धूप निकली हुई है और मौसम की जो है ना ख़राबी नहीं, जब मौसम तब्दील होता है मतलब कि गर्मियाँ जाने वाली होती हैं और सर्दियाँ आने वाली होती हैं, तब मेरे ऊपर हो जाता है हमला। किस चीज़ का? नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार का। इस दफ़ा तो ना मैं आपको बताऊं कि मुझे ना जैसे ही नज़ला ज़ुकाम होने वाला था ना, मैंने साथ ही भाप लेनी शुरू कर दी, शांता पिया और मुझे 2 दिन के अंदर ही ना मैं सेट हो गई। तो जी और ना लेकिन खांसी ने ना मुझे रात को बड़ी तंग किया, बहुत ज़्यादा तंग किया। तो मैंने इसका भी जो है ना वो फौरी इलाज ढूंढ लिया। तो जी आपको भी खांसी हो रही है तो मैं बताऊँ आप लोगों को इसका एक आसान सा हल है। मैंने अपने ऊपर जो है ना ये करके देखा था और 100% जो है ना मुझे इससे फ़ायदा भी हुआ था। तो मैंने कहा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ ये चीज़, ठीक है? तो जी अगर आप रात को सोए हुए हैं और सोते सोते जो है ना आपको लगे ये खांसी, तो मुसलसल जो है ना वो आप खांसी जा रहे हो और आसपास के जो है ना सबकी जो है ना वो नींदें डिस्टर्ब हो रही है आपके खांसने की वजह से। क्योंकि ना जब मुझे खांसी आ रही थी ना तो जो दूसरे थे ना वो भी डिस्टर्ब हो रहे थे। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले अगर तो आप में हिम्मत है तो खुद ही उठ जाओ, नहीं तो जो फैमिली का दूसरा कोई मेंबर है जिसमें थोड़ा बहुत रैम हो, ठीक है, तो उसको बोलो कि भाईजान या बहन जी मेरी 1 मिनट के लिए बात सुन लो, ठीक है? आपने ना क्या करना है, उसको बोलना है किचन में जाओ, सरसों का तेल लेकर अपने साथ जाओ, चूल्हा जलाएगा, उसके ऊपर रखिएगा तवा जब थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके ऊपर डाल दो 2 चम्मच तेल की चम्मच डाल दिए, उसको करना है नीम गर्म, ज़्यादा गर्म नहीं करना। नीम गर्म तेल करने के बाद ना उसी तवे को उठा के ना उसके पास ले आना, ठीक है? उसके पास लाके साइड पे जमीन पे रख दो, ठीक है? तो जी आपने ना उसको बोलना है कि अब इस तेल को ना उंगलियों से बढ़ के ना मेरे यहाँ गले पे करो मालिश स्टार्ट। तो जी आपने उसके गले पे करनी है मालिश स्टार्ट। 5 से 7 मिनट तक मालिश करते जाएं, कान से लेके नीचे यहाँ तक और यहाँ से लेके नीचे चेस्ट तक जो है ना, और यहाँ से लेके फिर नीचे यहाँ गर्दन तक अच्छे से तेल बढ़ के उसकी ना मालिश करो। उसको हो जा भाई तू अब सो जा जाके, ठीक है? बस मुझे एक लॉन का दुपट्टा ला दे। तो जब आपको ला दे आपने वो लपेट के अपने गर्दन के गिर्द, ठीक है, और जाना है लेट, आराम सुकून के साथ। लेटने के बाद पता नहीं किसने ठक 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 लगता है, बाहर ना लोहे का काम हो रहा है ना, तो वो ठक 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 लगता है, उन्होंने लगाई दिए। आपको मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि मैं अपनी बात बताती पहले कि जब मैंने लपेटा था ना अपने गले पे तो मुझे 1 से 2 बार खांसी आई थी, लेकिन ना मैं आराम सुकून से ना सो गई थी। ज़्यादा खांसी नहीं आई, जैसे पहले मुझे बहुत ज़्यादा आ रही थी ना वैसे नहीं आ रही, मुझे नींद भी आ गई थी और मैं सो भी गई थी सुकून के साथ। तो जी आपने भी ये करने के बाद जो है ना इंशाल्लाह ताला जो है ना आप भी जाएंगे सुकून के साथ सो। ये नुस्खा बच्चों पे भी कर सकते हैं, बड़ों पे भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने बच्चों पे करना है तो बच्चों का ध्यान भी रखना है, ठीक है? ये सिर्फ वो वाला फार्मूला है खांसी का जो रात में अगर आपको तंग करे, ये वाला फार्मूला अपने ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को इस फार्मूले से फ़ायदा हो, ठीक है, तो मुझे भी आके जो है ना वो अपने कमेंट में लाजमी बताना है, ठीक है? क्योंकि मुझे इससे फ़ायदा हुआ था, तो मैंने आपके साथ जो है ना ये जो है ना बात शेयर कर दी। तो
इंशाल्लाह ताला आपको भी इससे फ़ायदा होने वाला है और आपने भी लाज़मी आके मुझे बताना है। इंशाल्लाह फ़ायदा तो आपको मिलेगा और अगर ना मिले तो फिर भी मुझे आके बताना है, ताकि मुझे पता तो हो कि किसको इससे फ़ायदा हुआ और किसको इससे फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि मुझे तो हुआ था। मर्जी मेरी खांसी का इलाज सुनने के बाद दूर दूर से मेरे पास लोग आ रहे खांसी का इलाज करवाने। वाह, और कौन कौन है ये सारे? ये देखिए दूर दूर से आ रहे हैं, मेरे से लगता है इन्होंने मेरी वीडियो देखी है और ना खांसी का इलाज कराने के लिए आ रहे हैं। 1 2 3 4 5 आहिस्ता आहिस्ता ये पूरा झुंड बनेगा ना, झुंड बन गया। और आप लोगों को फर्क पड़ गया मेरे इलाज से? चलो जी ठीक है जी। तो ये यहाँ पर ये जो क्या कहते हैं कीड़ी है, यहाँ पर ये जो है कीड़ी, ये भी बड़ी दूर से आई इलाज कराने के लिए खांसी का, पर इलाज करा बैठ चली गई है। लाइक भी करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है जी। तो अब जो है ना मैं नीचे जा रही हूँ आराम फरमाने के लिए ना, ताकि जो है ना मैं थोड़ा सा जो आराम है ना वो कर लूँ। सीढ़ियाँ उतरी, बड़ी दूर दूर से आज मैंने इलाज किया लोगों की खांसी का, ठीक है। पीछे हो जाओ या पीछे हो जाओ, बड़ी मुश्किल से वीडियो बनती है। उसके बाद जो बंदा है ना वो थक जाता है जी। तो आ गई हूँ यहाँ पे नीचे, जो मेरे काम की चीज़ें थी ना, स्टैंड और मोबाइल वो ले आई हूँ, बाकी सारी चीज़ें ऊपर ही छोड़ रही हूँ। मेरा हस्बैंड ही लेकर आएगा, मैं नहीं लेकर आऊँगी। हाँ तो जी आ गई हूँ अब मैं नीचे। अगर आपको ठक ठक जो है ना वो डिस्टर्ब करे ना, उसके लिए माजरत। आराम आता है इलाज से तेरी, आराम आता है इलाज से तेरी, मिट जाती है सारी खांसी। वीडियो बनाओ खो खो। मुझे अपनी दुआओं में याद रखना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दुआएं चाहिए, बहुत ज़्यादा। तो जाना ना क्यों जी? तो मुझे दीजिए इजाज़त।